बया पक्षी एक छोटा सा गौरैया जैसा पक्षी है जो दक्षिण एशिया और पूर्व एशिया में पाया जाता है, जो अपनी अद्भुत बुनाई और कौशल के लिए प्रसिद्ध है। जहां यह घास और पत्तियों से लटकते हुए जटिल लालटेन जैसे घोंसले बनाता है, जिसे पक्षियों का इंजीनियर भी कहा जाता है। और यह सामाजिक पक्षी झुंड में रहता है। नर पक्षी जो घोंसला बनाता है, अगर मादा पक्षी को वो घोंसला पसंद नहीं आता है तो उस नर पक्षी को दोबारा से घोंसला बनाना पड़ता है। यह मुख्य रूप से अनाज के दाने, बीज और कीड़े खाते हैं।